नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube चैनल YRB ग्रुप में। दोस्तों, आपसे रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब कर लें, इस वीडियो को ज़रूर शेयर करें, हमारे वीडियो को लाइक और कमेंट ज़रूर करें। तो आज वीडियो हम फिर से बात करेंगे झंझारपुर जंक्शन पे बड़ी लाइन की ट्रेन पहुंचना शुरू हो गया है, तो इसी के ऊपर हम आज इस वीडियो में बात करेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, हम आपको बताते चले कि 622 करोड़ का जो प्रोजेक्ट लिया गया था, यहाँ पे आवंटित की गई थी राशि, जो उसमें 31 बड़े पुल और 125 छोटे पुलों का काम पूरा हो चुका है। पंद्रह सितंबर 2016 को यहाँ पे पहला मेगा ब्लॉक लगाया गया था। जो मीटर गैस ट्रेनें थे उसको बंद किया गया था पहली बार। फिर उसके बाद 26 सितंबर को 2017 में यहाँ पे आखिरी मेगा ब्लॉक लगा के इसे पूरी तरह से बंद कर दिया गया, जिसके बाद से वहाँ पे काम शुरू हो गया। निर्माण कार्य जो थे उसको शुरू कर दिया गया और उसके बाद यहाँ पे 2019 के जुलाई महीने में यहाँ पे पहला CRS करवाया गया, जो सगरी से मनीगाछी और मंडन मिश्रा हॉल तक किया गया। उसके बाद दूसरा फेज़ में जो CRS हुआ वो मंडन मिश्रा हॉल से झंझारपुर जंक्शन तक किया गया था। और इसी को देखते हुए अब यहाँ पे जो तीसरा फेज़ का जो काम चल रहा है और यहाँ पे जो तीसरा फेज़ का CRS होने वाला है वो इसी महीने में होने वाला। फरवरी के महीने में किसी भी तारीख को यहाँ पे CRS हो सकता है, क्योंकि जो 3 सितंबर को स्पीड ट्रायल का डेट आ चुका है। स्पीड ट्रायल होने के कुछ ही दिन बाद यहाँ पे CRS करवाए जाएंगे। सालों से जिसका इंतज़ार यहाँ पे था वो अब पूरा होने लगा है। यहाँ पे जो लोकल ट्रेन, एक जोड़ी लोकल ट्रेन जो चलाए जा रहे थे झंझारपुर से दरभंगा की तरफ, अब यहाँ पे बड़ी लाइन का ट्रेन पहुँचना शुरू हो चुका है। तो इसको देख के यहाँ पे लोगों में खुशी भी है और लोगों में एक मायूसी भी है। जो लौका रूट में काम जो धीमा चल रहा है, वहाँ पे अभी तक कहीं भी ट्रेन का परिचालन नहीं हो पाया, इसलिए लोगों में नाराज़गी भी है थोड़ी सी। और दूसरी तरफ निर्मली रूट में जो CRS होने वाला है तमोरिया तक, उसके लिए खुशी भी है इन्हें। इसके साथ ही लोगों में बड़ी लाइन पे जो ट्रेन और जो बाहर से ट्रेन आए यहाँ पे और लंबी दूरी का ट्रेन यहाँ पे चल सके, इसका इंतज़ार है। यहाँ पे जैसे संपर्क क्रांति, इस तरह के बड़ी सारे ट्रेनें, कर्मभूमि, जनसाधारण, ये सभी ट्रेन इस लाइन से भी चलाया जाए। ऐसे लोगों का यहाँ पे उम्मीद है कि यहाँ पे जब बड़ी लाइन की ट्रेन जब दरभंगा से आगे पटना और पटना से आगे बिहार के लिए भी ट्रेन यहाँ पे चलने लगेंगे तो लोगों में काफ़ी खुशी होगी और इससे रोज़गार के भी अवसर बढ़ेंगे। लोगों में भी यहाँ पे फ़ायदा होगा इसका। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद हमारे इस वीडियो को देखने के लिए। प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, इस वीडियो को जरूर शेयर करें। मिलेंगे हम अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय बिहार।